हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ब्रदर्स एजुकेशन हब के चैनल BEH क्लासेस पर। दोस्तों, जो आपका 4 से 5 वाली शिफ्ट में टाइपिंग टेस्ट हुआ है उसके मैं एनालिसिस लेके आ चुका हूँ। आपको फिर भी कोई दिक्कत रह जाती है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं सबके कमेंट्स के जवाब दे रहा हूँ जितना हो सकता है। और उन बच्चों का भी बहुत थैंक यू जो मुझे अप्रिशिएट कर रहे हैं कि जो मैंने इनको PDF प्रोवाइड करवाई थी, जो हमने एक PDF ट्राई की थी कि इस बेस पे पेपर आ सकता है, तो उसका मुझे बहुत थैंक यू मिल रहा है। तो किसी को PDF चाहिए हो तो नीचे WhatsApp का नंबर है, उसकी कोड सिर्फ 25 है और उसमें 51 सेट है, क्योंकि आगे बहुत सारी शिफ्टें पड़ी हैं। ठीक है, तो उनके लिए भी ये PDF बहुत कारगर साबित हो सकती है। पर मैं आपको बता दूं, आगे बढ़ता हूं कि क्या क्या आया था, उसके बारे में अपन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूं आपको कि टॉपिक क्या आया था। टॉपिक आया था इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड चिल्ड्रन। इस वर्ड का यूज़ बहुत ज़्यादा बार किया हुआ था, इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड चिल्ड्रन का। ठीक है भी, ये सेंटर था, जो 25 नंबर सेक्टर है उसके सेंटर से आई है ये न्यूज़। कीबोर्ड कौन सा था? HP का SK2880। इसकी एक फ़ोटो भी है मेरे पास, पर इस टाइम शायद ही अवेलेबल करवा पाऊँ मैं आपको, तो कोशिश करूँगा मैं इसकी फ़ोटो आपको अपलोड कर दूँगा, या कैसे भी करके कोई ना कोई करेंगे सोर्स। स्पेलिंग लेंथ इस शिफ्ट में नॉर्मल थी, कोई ज़्यादा बड़ी नहीं थी भी। ठीक है भी, अगली बात करते हैं। न्यूमेरिकल वैल्यू का यूज़ जो था, न्यूमेरिकल वैल्यू जो होती है ना, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, इनका यूज़ बिल्कुल कम हुआ था। अगली बात करते हैं साइंस। साइंस मतलब @ कॉपीराइट, हैश, डॉलर, एंड, ये जो साइंस थे इनका यूज़ बिल्कुल भी नहीं था, ना ही साइंस का यूज़ था। अगली बात करते हैं, कोमा का यूज़ था, क्वेश्चन मार्क का यूज़ भी था, और डॉट का भी, फुल स्टॉप का यूज़ तो होना ही होना है, कोमा का यूज़ भी था और क्वेश्चन मार्क का यूज़ था। फिर वही बात, टाइपिंग MS वर्ड में ही हो रही है। ठीक है, पर एरर का वो जो है चेक बॉक्स होता है उसको इन्होंने क्लोज कर रखा है। एरर जो है वो साथ साथ नहीं दिखेंगी आपको, एरर जो है वो साथ साथ नहीं दिखेंगी। कई बच्चों के ना कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं कि मान लो हमने हेलो लिखा, HELLO, और ऐसे है डबल कोमा में, तो मेरे प्यारे बच्चों इसको ऐसे ही लिखना है, ऐसे नहीं लिखना इन्वर्टेड कोमा स्पेस हेलो इन कोमा स्पेस। ठीक है भी, ऐसे नहीं लिखना, इसको ऐसे ही लिखना है आपने। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। आपको बता ही दिया, साइंस के बारे में बता ही दिया कि साइंस नहीं आए थे। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। कोमा एंड फुल स्टॉप, कोमा एंड फुल स्टॉप आए थे भाई, कोमा एंड फुल स्टॉप आए थे। और कोमा के बाद एक और बात बताने वाली है, जो मेन बात है, एक सेकंड रुको, कि जो पैराग्राफ में फुल स्टॉप के बाद खुद ही स्पेस देना है वहाँ नहीं दिखेगा। ठीक है भी, जहाँ आपके पास कोमा आया है उसके बाद 2 स्पेस खुद ही देखने हैं, जो आपको पैराग्राफ मिलेगा उसमें नहीं देखना, उसमें आपको नहीं मिलेगा। एक और बात है कि मैंने 2 एनालिसिस पहले डाल दिए हैं, कोई बच्चा सीधा तीसरा एनालिसिस मिला है किसी को, तो पहले वो 2 एनालिसिस देख ले कि कौन से सॉफ्टवेयर पे कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप बताया। ये तो मैं सीधा एनालिसिस बता रहा हूँ, पहले वाली 2 जो मैंने वीडियोज़ डाली हैं उसको आप ज़रूर देखो। ठीक है भी, अब पैसेज क्या आया था, इसमें 3 पैराग्राफ थे, बड़े बड़े 3 पैराग्राफ थे। जो लंबी शीट होती है ना, A4 से बड़ी शीट होती है, A3 होती है, आई थिंक, मुझे ध्यान में नहीं है, इतनी लंबी शीट होती है वो। इसमें आपको 12 के फ़ॉन्ट के 3 पैराग्राफ दिए हुए थे, और टैब बटन का यूज़ इसमें भी नहीं करना था, टैब का यूज़ नहीं हुआ था। जो आपका मटेरियल था वो सीधा यहीं से ही चल रहा था, मटेरियल यहीं से ही स्टार्ट था, टैब दे के स्टार्ट नहीं था। प्यारे बच्चों, किसी की कोई भी इंक्वायरी है तो वो ले सकता है, कमेंट कर सकता है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आने वाली सारी वीडियो, स्टडी मटेरियल, सारा कुछ मैं इस पे प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, और आप बेल आइकन को दबा लें। हो सकता है हम शाम को फिर लाइव आएँ, सारी डिस्कस करेंगे कि अगले पेपर की तैयारी कैसे करनी है आपने और कितना संयम रखना है। तो काफ़ी बच्चों से बात हुई है, तो सर वो कह रहे हैं कि पहले 1 मिनट 2 मिनट में तो हमसे बात ही नहीं हो पा रही थी, फिंगर्स हमारी चल ही नहीं रही थी, तो बाद में चलनी शुरू हुई हैं। कई बच्चे बहुत अच्छा भी करके आए हैं, 2100 स्ट्रोक लगा के आए हैं, कई बच्चों से 1700 स्ट्रोक लगे हैं। तो कोई बात नहीं, अगली वैकेंसी में वो लग जाएंगे, आने वाले किसी पेपर में जो 2100 लगा के आया वो इसी वैकेंसी में लग जाएगा। बस आपने कोशिश करनी है कि आपने जो मैटर करना है वो एरर लेस करना है, मैटर जो करना है एरर लेस करना है, क्योंकि एक गलती जो है वो 175 स्ट्रोक को ख़त्म कर रही है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।
थैंक यू वेरी मच। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।